तो गाइस देखिए पार्ट 2 है ये हमारा पार्ट 2। गाइस पूरी खा लो, तो गाइस प्रसाद खा लो। बल्कि कर लो, बल्कि 11,000 कैलोरीज। तो गाइस आ चुके हो ये पार्ट 2 यही है हमारा। पिछला पार्ट 1 आपने देखा, हमने इनवाइट किया है। हेलो गाइस, बनने का काम कर रहे हैं। गाइस पूरी खा लो। कुछ कर भी नहीं साले। ये देखो हाथ डाल रहा है इसमें। क्या बे शर्म आ रही है बे तेरे। प्रसाद बांट रहा है, क्या कर रहा है? बांट रहा उसमें ही खा रहा है। बटुक भोजन है तेरे लिए नहीं है। पापा कौन शिक्षक है ना? बैठ जा चल। ना खा ले बोला ना, बैठ जा। हाँ बड़े भाई को दर्द हो रहा है। क्या है पापा, क्या करते हैं? क्या काम करते, क्या काम करते? बहुत काम करते। अरे फिर क्या करते हैं? दिहाड़ी मार के ये ले इसको भी। लिफ्ट में रो रहा है। रिवेंज लेने आया, रिवेंज लेने आया ये। भगवान का नाम लो, जय बोले। आया जब बोले थी मिलवा दूंगा, साक्षात दर्शन करवा दूंगा। बस कृष्णा बंद कर दूं। क्या हुआ? कुछ बोल नहीं पा रहा है। हाँ, तो अभी मैं इसके फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ये रहा मेरा फ़ोन। इसकी ऑडियो सुनाता हूँ और रिएक्शन देता हूँ। ये वाला नहीं, अगला वाला, अगला वाला। बढ़िया है यार। वो क्या गाने के साथ गा रहा हूँ ना तो बढ़िया लग रहा है। अकेला गाता तो अच्छे नहीं। बेकार है, बेकार है। ऐसा सेड ऐसा कान में चुभ रही है आवाज एकदम। अब समझा। तुम लोगों ने झेल कैसे लिया? ऐसा भी झेलना पड़ता है। क्वालिटी अच्छी आ रही है आज ये फोन में। तो गाइस रुक जा। तो गाइस बोलू भी आ गया है। वीडियो का है। हाँ तेरे वीडियो का, तेरे बता रहा हूँ। तो गाइस अभी बोलू आ गया है और ये देखो बोलू को हमारा रिएक्शन चेक कराते हैं मेरे गाने का। सुनिएगा। रिएक्शन लेने वाले हैं हम इसका। इसने जो गाना गाया इसको तो बेकार ही लगा। बोलू से अब देखते हैं बोलू को कैसा लगता है। बोलू देंगे हमें रिव्यू। चेक कर मेरी आवाज, तू चेक कर। बेसु बेसी। अब देखते हैं। थोड़ा सुना आवाज। अरे सुना हुआ ये। सच बात बताओ, सच बात बताओ। बता। वो बाहर है ना, यहाँ से तू जाएगा, गेट से सीधा सीधा जाएगा, वहाँ पे ना इतना बड़ा एक कचरे का डब्बा है, उसमें घुस जा, मजा। जेन्युइन रिएक्शन, जेन्युइन ओपिनियन। कैसी लगी बोलो आपको आवाज इसकी? जैसा बता ना वैसे भाई। तू कसम 2.5 किलो का आता है उसको जाके गाएगा ना, इसको इतना सुन वो डस्टबिन में जाके गाएगा ना, डस्टबिन में जब गाड़ी को लेगा ना, वो भी तेरे मुंह पे आके देंगे। चॉकलेट देता हूँ देखो 1.5 रुपये का। वो भी तेरे मुंह पे आके देंगे। चॉकलेट भाई इसका हैंग होने लग गया कैमरा। अब स्टेबल हो गया। बीच में ओके, तो अब मेरे फोन से रिकॉर्ड करता हूँ। कमेंट करके बता देना मेरी आवाज कैसी लगी। अच्छी तो लगी नहीं होगी। अब मेरे फोन में मेरी आवाज तो तुमको। अब मेरे फोन बैग कहाँ है तेरा? अरे बैग में क्या है? हाँ डिक्की में। आगे मुदीब जा रहा है, मुदीब को पकड़ते हैं। अभी फिलहाल हम पकड़ने जा रहे हैं। पकड़ने क्या, पढ़ने जा रहे हैं।